Yes, for NH2 negative, the acid is ammonia, and for ammonia, the acid is NH4 positive. So, because this kind of the question are asked from this concept, okay? You should be aware about the conjugate acid or conjugate base of anything. Okay? Okay? So, you are very much aware about this concept. Now, let us move to the next concept, that is Lewis concept. Why this concept is failed? It can't explain the acidic character of like three, okay? Like AlCl3. Some of them, a molecule character can't be explained by this concept. Okay, this concept doesn't allow us to understand few of the nature of the acids and base. Why BF3 like substance act as an acid? Why AlCl3 act as an acid? It is not able to give proton, yet it is behaving like an acid. So it can't explain this kind of the molecules, why they are showing the acidic nature. Okay, bete. So the next concept is Lewis acid and base concept. This we have studied in the chapter that is under electrophile, nucleophile also. Here also we'll study the concept of Lewis acid and base. So according to Lewis acid base concept, the Lewis bases are those which can donate an electron pair. Lewis acid and base concept. Okay, so what is Lewis acid? Lewis acid is that substance which can accept an electron pair. And what is Lewis base? According to Lewis base, the substance which can donate a pair of electrons. Okay. So Lewis acid kya hai bete? Which can accept a pair of electron, and Lewis base kya hai? That is a substance which can donate a pair of electron. Accept क्यों करेगा बेटे? या तो इलेक्ट्रॉन, जैसे हमने इलेक्ट्रोफाइल्स की बात करी थी, इलेक्ट्रो जब हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में करी थी तो उनके पास उनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं था, जैसे कि हमने एल्युमिनियम क्लोराइड की बात करी, या कोई पॉजिटिवली चार्ज होगा, या इवन उनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल भी हो सकता है. ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉन पेयर या तो उसका ऑक्टेट नहीं कम्प्लीट होगा. फॉर एग्जाम्पल ऑफ लुईस एसिड, they have incomplete octet means they don't have 8 electron around them, so they have incomplete octet, like AlCl3, like BF3. These are the example of Lewis acid having incomplete octet. Ab aluminium ke around 6 electrons hai, theek hai, BF3 ke around bhi 6 electrons hai. तो इनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है. ठीक है, दैट इज व्हाई दे आर नोन एज लुईस एसिड्स. तो वो क्या करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन पेयर गेन कर लेते हैं. जब भी लुईस एसिड और बेस एक्ट करते हैं बेटे, दे विल गेन और लूज इलेक्ट्रॉन फॉर्मिंग अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड. ठीक, दे विल रिसीव एन इलेक्ट्रॉन, लाइक दे विल रिसीव एन इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अ लुईस बेस, लाइक अमोनिया विल सी फर्दर. ओके, इन द सेम वे लुईस एसिड can be simple cations, so they can be simple cations, like any cation which is having a positive charge, I can say Na positive, okay, which can gain electron due to they have a positive charge over them, or molecule in which the central atom has a vacant d orbital, okay, or a molecule in which central metal atom has a vacant
d orbital. Not coming at time. ठीक है, a molecule in which central atom has a vacant d orbital. ठीक है, जिनके पास d ऑर्बिटल है, इसका मतलब इनके पास क्या है, सेंट्रल मेटल एटम क्या है जो d को बिलोंग कर रहा हो, जैसे कि या p को बिलोंग कर रहा हो, जैसे कि p f 3. ठीक है, तो इनके पास देखो 3s है, 3p है, तो 3d empty है. जैसे कि सल्फर, सल्फर के पास 3s है, 3b p है, तो 3d is empty. अगर sf 4 है तो ये कैन गेन 2 इलेक्ट्रॉन्स और 4 इलेक्ट्रॉन्स मोर. ठीक है, जैसे ये देखो, अब हमारे पास एक क्वेश्चन भी हम करेंगे व्हेन वी विल डू द p ब्लॉक, कि जो pf 3 इज नोन, सो एज nf 3 इज नोन. ठीक है, बट pf 5 इज नोन बट nf 5 इज नॉट नोन. तो ये वेकेंट डी ऑर्बिटल की बात है. देखो, जैसे फॉस्फोरस क्या है और नाइट्रोजन क्या है, नाइट्रोजन है 2s 2p. ठीक है, 2s 2p, नाइट्रोजन की वैलेंस शेल में कितने हैं, 5 इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, नाइट्रोजन की वैलेंस शेल में कितने हैं बेटे, 5. 5 कैसे कोमोडेट है, हरी अप, 2 इसमें एन 3 इसमें. अब ये 3 बॉन्ड्स बना सकता है, जैसे 3 बॉन्ड्स बना सकता है, तो ये एन एफ 5 की तरह बिहेव करेगा. वैसे ही फॉस्फोरस क्या होता है बेटे, 3s, लेट मी ड्रॉ दिस, पीएस 3p. ठीक है, 3s 2 3p 3. अब इसके पास 3d भी है, ऐसा 3d इसके पास नहीं है. 2s 2p 2d तो हमने कभी सुना ही नहीं है, मगर 3d सुना है हमने. अब होगा क्या, ये एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके यहां पे आ जाए तो ये क्या बन जाएगा, 5 अनपेयर्ड हो जाएंगे. तो ये 5 फ्लोरीन के साथ बॉन्डिंग कर लेता है. ये आपने कोऑर्डिनेशन में, कोऑर्डिनेशन आई एम सेइंग, केमिकल बॉन्डिंग में किया भी हुआ. इसके अलावा ये जो एम टी डी बचा है इसमें भी ये इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकता है. ठीक है, तो ये पी एफ 6 नेगेटिव भी बना सकता है, ऐसे ये कैन इंक्रीज देयर ऑक्टेट. ठीक है, बिकॉज दे हैव वेकेंट डी ऑर्बिटल. ऐसे वेकेंट डी ऑर्बिटल नाइट्रोजन के पास नहीं है, फॉस्फोरस के पास है, तो उन डी ऑर्बिटल्स में ये इलेक्ट्रॉन रिसीव कर सकते हैं. जब इलेक्ट्रॉन रिसीव करेंगे तो ये लुईस एसिड की तरह बिहेव करेंगे. ठीक है, ये नहीं है कि इनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, दे हैव कंप्लीट ऑक्टेट. ऑक्टेट क्या, जब आप पी एफ 5 बनाते हो तो उसके अराउंड ऑलरेडी 10 इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं. ऑक्टेट तो छोड़ो, मगर इनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल होने के कारण दे कैन रिसीव मोर ऑफ द इलेक्ट्रॉन फॉर्मिंग अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड. ठीक है, तो लुईस एसिड या तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो. वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कैसे हो, जैसे AlCl3 जिसका ऑक्टेट ही कंप्लीट ना हो. ठीक है, या वो पॉजिटिवली चार्ज हो, उसने इलेक्ट्रॉन किसी को दिया हो तो वो रिसीव कर सके, या वो क्या हो जाए, उसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल हो. तो ऐसी चीजें लुईस एसिड की तरह बिहेव कर सकते हैं. देखो, मैंने पहले भी समझाया बेटे, नो कंसेप्ट इज कंप्लीट कंसेप्ट. तो एवरी कंसेप्ट हैज लिमिटेशन, एवरी कंसेप्ट हैज एडवांटेजेस. कुछ कंसेप्ट कुछ चीजें एक्सप्लेन करते हैं, कुछ कंसेप्ट कुछ चीजें एक्सप्लेन करते हैं. सारे कंसेप्ट हर चीज नहीं एक्सप्लेन कर रहा है. ठीक है, क्यों HCl, क्यों सल्फ्यूरिक एसिड एक लुईस एसिड नहीं बन सकता ना, उसमें वेकेंट कुछ नहीं है. तो ऐसे जो एसिड्स हैं वो इट इज एक्सप्लेन बाय अदर कंसेप्ट ओनली. ओके, सो दिस इज लुईस एसिड. नाउ व्हाट इज लुईस बेस. लुईस बेस जो है इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते. अब इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कब करेगा, या तो इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो, जैसे कि हम अमोनिया की तो पता नहीं बचपन से बात करते आ रहे हो आप,
एनएच थ्री के पास लोन पेयर है, ठीक है, तो लुईस बेस कब एक्ट करेगा, या तो इनके पास लोन पेयर हो, लाइकवाइज अमोनिया विच इज हैविंग अ लोन पेयर, है ना, वाटर विच इज हैविंग अ लोन पेयर ओवर ऑक्सीजन. सो दीज आर द फ्यू एग्जाम्पल ऑफ लुईस बेसिस विच इज हैविंग अ लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. एल्कोहल होगी, कोई भी अमीन हो गया, सारे जिनके पास लोन पेयर है वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे. फॉर एग्जाम्पल अगर ए एल सी एल थ्री है, यहाँ पे अमोनिया है और ये लोन पेयर इसको डोनेट कर देगा. जब ये लुईस बेस की तरह एक्ट करेगा, ये इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना देगा. तो दिस इज अ लुईस बेस, नाउ दिस इज अ लुईस एसिड. या क्या हो, अ नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज हो, जैसे कि वो पॉजिटिव थी तो ये नेगेटिव होगी. हम नेगेटिव चार्ज में जैसे कि सी एन नेगेटिव, ये एक नेगेटिवली चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है. सी एल नेगेटिव हो गया, ओ एच नेगेटिव हो गया, कोई मर्जी एग्जाम्पल दे दो आप, बी आर नेगेटिव हो गया, आई नेगेटिव हो गया, ये सारे क्या है बेटे, लुईस बेसिस है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर सकते हैं. ठीक है, कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स में जब हम पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में, तो यही सारे जो है वो लिगेंड की तरह एक्ट करेंगे, ये लोन पेयर डोनेट करेंगे, या नेगेटिव के कारण ही इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेंगे. ठीक है, तो लुईस एसिड बेस कंसेप्ट के हिसाब से लुईस एसिड वो है जो इलेक्ट्रॉन पेयर गेन कर ले. इलेक्ट्रॉन पेयर गेन क्यों करेंगे, इधर दे हैव इनकम्प्लीट ऑक्टेट ऑफ द सेंट्रल एटम इफ दे आर सिंपल कैटायंस, और दे हैव वेकेंट डी ऑर्बिटल. लुईस बेसिस कब एक्ट करेंगे, विच कैन डोनेट अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लाइक अमोनिया, कैन डोनेट अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लाइक कोई भी प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी अमीन, कोई अल्कोहल, कोई वाटर, तो दे कैन डोनेट अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बिकॉज दे हैव लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और इधर दे शुड बी अ नेगेटिवली चार्ज. ठीक है, ओके, सो वी कैन से दैट लुईस एसिड आर इलेक्ट्रॉन पेयर receptors and Lewis base are electron pair donors. According to Arrhenius concept, an acid is those which can give H plus ion in the aqueous medium, and bases are those which can give OH negative ion. And according to Bronsted-Lowry concept, an acid is a proton donor and a base is a proton acceptor. Okay, got it? Any doubt? हाँ जी बेटा. Any doubt you are having, you can ask. All clear to everyone? Yes. Extra bhi karenge, extra question. Yes. Any doubt? Sujot, Himanshu, Kavya is showing thumbs up. Rest all are sleeping somewhere in the quiz. Okay. Now the next is we have done about between strong acids and the weak acids. Okay. Whenever we study about the strong acid and the weak acid, we talk about degree of ionization or degree of dissociation. So what is degree of ionization or a degree of dissociation? It is the number of molecules that get ionized. That is designated or designed by the word alpha. So now it is degree of ionization, that is alpha. Okay, degree of ionization, that is beta alpha. So what is alpha? Alpha is number of that molecules that are ionized. Okay, the molecule which are ionized, molecules that undergo ionization, ionized over total number of मॉलिक्यूल और आयोनाइजेबल स्पीशीज, वी कैन से जिसने आयोनाइज होना है. अब
देखो एक एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये स्ट्रॉन्ग बेस है, तो जितने आपने लिए उतने ही आयोनाइज होंगे, तभी तो वो स्ट्रॉन्ग है। तो अल्फा क्या हो जाएगी, वो स्ट्रॉन्ग क्या हो जाएगी बेटे, कोई भी स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस, या मैं बोल दू इलेक्टिव टर्म यूज कर लो इलेक्ट्रोलाइट, क्योंकि मैंने अगर अगर मान लो 100 मॉलिक्यूल्स लिए, 100 ही आयोनाइज हो गए, तो 100 डिवाइडेड बाय 100 इज 1, तो अल्फा क्या हो जाएगा इनके लिए 1, ठीक है। अब वी के लिए मान लो मैंने 100 लिए और ये कितने हैं 50, पूरे आयोनाइज नहीं हुए ना, अगर ये 50 है और ये 100 है तो आप डिवाइड करोगे तो हाफ आएगा, तो अल्फा हमेशा लेस देन 1 आएगी, ठीक है। अगर आपका वीक है फॉर वीक इलेक्ट्रोलाइट, तो अल्फा विल बी ऑलवेज लेस देन 1, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल आयोनाइज जो होंगे वो कम होंगे, ठीक है, फॉर द पॉइंट। हाँ जी, एनी डाउट? नो डाउट, यूर इंटेलिजेंट इन नाउ, ठीक है, डाउट हमें एग्जाम में होती है सारी, तो हमारे सब बात है ऑल क्लियर। ठीक है, अच्छा, अब किसी का आयोनाइजेशन होना किसके ऊपर डिपेंड करेगा, आपका सॉल्यूट कैसा है, दिस डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन डिपेंड अपॉन नेचर ऑफ सॉल्यूट, ठीक है। सॉल्यूट आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट है या स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, कैसा आपने लिया है उसकी नेचर के ऊपर डिपेंड करेगा, आपने सॉल्वेंट कैसा लिया है, ठीक है, सॉल्वेंट नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे भी डिपेंड करेगा कि आयोनाइजेशन ज्यादा करवा रहा है, कम करवा रहा है, पोलर है, कितना है, डाइल्यूट लिया है आपने, कॉन्सेंट्रेटेड लिया है, देन कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। अब कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होगी तो आयोनाइजेशन कम होगी, वाटर डालते रहोगे तो इट कैन मूव मोर, टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी, जितना आप टेम्परेचर बढ़ाओगे डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो इसके ऊपर डिपेंड करती है बेटे आपकी डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। अब डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन इन सब के ऊपर डिपेंड करती है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है दैट इज कॉल्ड ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ, ठीक है। अब इसको समझने के लिए वी विल टेक द एग्जांपल ऑफ अ वीक इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, अ वीक इलेक्ट्रोलाइट। हाँ जी, एनी डाउट? पहले जो डाउट पूछने आपसे, जरा डाउट तो होते नहीं, हाँ, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए लेस देन 1 होती है, व्हाट आर यू राइटिंग, मैम इज स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, अल्फा इज वैल्यू कम, स्ट्रॉन्ग में बेटे अभी मैंने समझाया अल्फा 1 है, अल्फा 1 है, अगर वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो ये लेस देन 1 है, ठीक है, मैंने अभी समझाया बेटे। मान लो आपकी 100 मॉलिक्यूल्स आपने लिए और 100 ही डिसोसिएट कर दिए, तो 100 डिवाइडेड बाय 100 इज इक्वल टू 1, ओके। और अगर आपने कोई वीक मान लो एसिडिक एसिड लिया है और उसमें से अगर आपने मान लो 50 डिसोसिएट करे हैं, 60 करे हैं, 30 करे हैं, डिवाइडेड बाय 100, तो आपकी डिग्री आयोनाइजेशन क्या आ जाएगी, मीन्स अगर 50 डिवाइडेड बाय 100 है तो हाफ आ चुके ना, दैट इज 0.5, अगर 0.5 आ रही है इसका मतलब क्या है, लेस देन 1 नहीं हुई, इजंट इट, यस और नो? देखो अपने आप क्वेश्चन पूछते हैं, अपने आप आंसर दे देते हैं, यस विदी क्लियर और नॉट? यस, आप ना हैंड रेस क्या करो, चैट मिस हो जाती है मुझसे कभी कभी। अब आ जाओ बेटे ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ, इसको समझने के लिए इसको ध्यान से समझ लेना जरा।
ठीक है, मान लो मेरे पास ए बी एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है और इसमें से ए प्लस बी नेगेटिव बना, या मैं वीक एग्जांपल लूँ आपके लिए एसिडिक एसिड की, आई हैव टेकन द एग्जांपल ऑफ एसिडिक एसिड और ये बना बेटे एसीटेट और एच पॉजिटिव, ठीक है। अब इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन एसिडिक एसिड क्या है, सी है, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन सी है और ये अभी बना नहीं है, जब इनिशियल सी है ना बेटे तो ये बनाना, यही हम कहेंगे, अगर इनिशियल सी है तो ये नहीं बना। अब सी में से सी अल्फा कम हुआ, सी में से सी अल्फा डिक्रीज हो गया, तो ये सी अल्फा और सी अल्फा बन गया, पहले इतनी बात समझ आई, यस। ठीक है बेटे, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन सी थी, आपने माना कि इसमें से सी अल्फा डिक्रीज हो गया, अल्फा इज अ डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, तो सी अल्फा और सी अल्फा बन गया, इतनी बात समझ आ गई। अब हम इक्विलिब्रियम की बात कर रहे हैं, जब इक्विलिब्रियम अटेन हो गया तो के क्या होता है, प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट, के इज प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या है बेटे आपका, प्रोडक्ट क्या है, सी अल्फा मल्टीप्लाई बाय सी अल्फा अपॉन सी माइनस सी अल्फा, इजंट इट, ओके। अच्छा, अगर मैं इसमें से सी कॉमन ले आऊं तो इट विल बी सी अल्फा इंटू सी अल्फा, सी कॉमन ले आए नीचे, वन माइनस अल्फा, ठीक है। अब इस सी से ये सी कैंसल आउट है, तो मेरे पास क्या हो गया, के विल बी सी अल्फा स्क्वायर वन माइनस अल्फा। अब मान लो अल्फा की वैल्यू बहुत छोटी है, अल्फा की वैल्यू छोटी कब है, जब आपका वीक इलेक्ट्रोलाइट है वो इतना डिसोशिएट ही नहीं हुआ, मतलब मान लो 100 मॉलिक्यूल से 0.1 डिसोशिएट हुआ या 1 डिसोशिएट हुआ, तो 1 डिवाइडेड बाय 100 आपकी वैल्यू बहुत कम आएगी, ठीक है। वीक इलेक्ट्रोलाइट के अल्फा की वैल्यू इज लेस देन 1, इसका मतलब बहुत कम है, अगर बहुत कम है मान लो 0.001 वैल्यू आई तो मैं ऊपर तो निगलेक्ट नहीं कर सकती, ऊपर आई वॉन्ट, मगर 1 माइनस अल्फा में से ये वाला जो अल्फा है बेटे, वी कैन निगलेक्ट और नॉट, वी कैन निगलेक्ट, क्योंकि अल्फा इज वेरी स्मॉल फॉर अ वीक इलेक्ट्रोलाइट, तो 1 माइनस अल्फा में से अगर मैं 0.0001 माइनस फॉर एग्जांपल करूं तो बहुत मतलब माइन्यूट सा कम हो रहा है, तो आई कैन निगलेक्ट इट, इजंट इट, आई कैन निगलेक्ट इट वेरी वेल। तो मेरे पास के इज इक्वल टू सी अल्फा स्क्वेयर अपॉन, अगर मैंने इसको निगलेक्ट कर दिया तो अपॉन क्या है, वन नहीं है, इट विल बी सी अल्फा स्क्वायर ओनली, तो अल्फा विल बी ये इधर चला जाएगा और ये रूट बन जाएगा के अपॉन ये, ओके, गेटिंग माय पॉइंट। अब के क्या है, के इज अ कांस्टेंट, के एक वैल्यू है, कांस्टेंट है, इसके यहाँ पे हम वन भी ले सकते हैं, That is 1 upon root the concentration. So what is Ostwald dilution law? The degree. ठीक है, this is the degree. Sorry, अगर हमने constant को हटाया है तो यहाँ पे directly proportionality का sign आएगा, ठीक है। अब सुनो, degree of dissociation of weak electrolyte is inversely proportional to the स्क्वेयर रूट ऑफ द मोलर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सोल्यूशन, मीन्स अगर मोलर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सोल्यूशन बढ़ेगी तो आपकी अल्फा कम होगी, समझ आई, जैसे किसी को गाढ़ा करते जाओगे
उसकी जो अल्फा है दैट इज डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वो कम होती जाएगी। बात समझ आई बेटे? ठीक है, के क्या है, सी अल्फा इंटू सी अल्फा ओवर सी सी माइनस अल्फा। हमने सी कॉमन ले लिया, हमने सी से सी कैंसल आउट कर लिया, तो सी अल्फा स्क्वायर वन माइनस अल्फा, गॉट इट? तो के विल बी सी अल्फा स्क्वायर, गॉट द पॉइंट? ठीक है, अल्फा इज इक्वल टू रूट के ओवर सी। सो के इज अ कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट को हिट आ गया, वन लेके आए, तो देयर विल बी अ डायरेक्टली प्रोपोर्शनैलिटी साइन। तो हमारे पास ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ क्या आ गया, इट विल बी अल्फा इज मीन्स अल्फा इज डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द रूट ऑफ द मोलर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द सोल्यूशन। द मोलर कॉन्सेंट्रेशन इज मोर, द डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन विल बी लेस। गॉट द पॉइंट? यस और नो? यस बेटे और नो? हम सब बोल रहे हैं ना? हाँ जी एवरी वन, ओके, फाइव थम्स अप, रेस्ट ऑफ योर स्लीपिंग है, एट नाइन, यस टेन, ओके टेन आर अवेक। हाँ जी, वन इज रेजिंग द हैंड, यस समृद्धि, यस समृद्धि, यू कैन से, यू आर बीइंग अनम्यूटेड। So you want to show your thumbs up, okay? Okay, bete, this is very much important. It will be continued in class 12th also. So aapko ye pata hona chahiye ki alpha is inversely proportional to the square root of the molar concentration of the solution. Means, jo molar concentration of solution badhane se, वो आपकी जो अल्फा है वो क्या हो जाएगी बेटे, कम हो जाएगी, इट विल गेट डिक्रीज्ड। फॉर द पॉइंट, इट विल गेट डिक्रीज्ड। ठीक है, दिस इज कॉल्ड ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ। ये सब कुछ हमने किन के लिए किया, ये सब कुछ हमने किया वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए, क्योंकि वीक इलेक्ट्रोलाइट में ही इक्विलिब्रियम एग्जिस्ट करता है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तो अल्फा है ही वन, क्योंकि वो उसमें इक्विलिब्रियम क्या एग्जिस्ट करना बेटे, जब प्रोडक्ट ओवर रिएक्टेंट वन ही आ जाना है ना, क्योंकि अल्फा आपकी वन ही है, आपके जितने इनिशियल थे उतने ही फाइनल है, तो इक्विलिब्रियम कांट एग्जिस्ट, वो रिएक्शन सीधा सीधा जाएगी बस। ठीक है, ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए, इट इज नॉट फॉर द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। Got the point? Okay. Chalo. The next we have to start with numerical. I will take afterwards. Okay. And next we have to start with the ionization of the water or pH concept. Now we have to start with the pH. If you have any doubt regarding the chapter, as I think 1 minute is left to start the new topic. Very difficult now, so ionization constant or ionic product we can do the other day. You can ask any doubt. No doubt.